तुम कहते हो मैं देवबंदी हूँ, ये कहता मैं बरेलवी हूँ, ये कहता मैं सल्फ़ी हूँ, ये कहता मैं अहले हदीस हूँ, ये कहता मैं वहाबी हूँ। ये क्या तारुफ है? कुरान में अल्लाह ने हमारा क्या नाम रखा है? मुसलमान। हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल। मुसलमान का भाई है तो सलाम नहीं कर, मोहब्बत से रहो। देवबंदी बरेलवी बन के मत रहो, मुसलमान बन के रहो, उम्मती बन के रहो। आपस की ये नफरतें ख़त्म करो, ये हलाकत का रास्ता है।